हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका अपने यूट्यूब चैनल बासिक इन्फो पर। अगर अभी तक आपने अपने चैनल बासिक इन्फो को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लें तथा बेल के ऑल पर क्लिक कर लें ताकि हमारे दोबारा जो भी वीडियो बनाई जाए वह सबसे पहले आप तक पहुंच पाए। जैसा कि आप स्क्रीन पर देख रहे होंगे, आज हम बात करने वाले हैं यूपी ट्रिपल एससी के बारे में कि यूपी ट्रिपल एससी के दोबारा क्या नोटिस आया है। यूपी ट्रिपल एससी के दोबारा 2016 की एक वैकेंसी थी कंप्यूटर ऑपरेटर की। उसी को लेकर यूपी ट्रिपल एससी के दोबारा एक नोटिस आया है। जो यूपी ट्रिपल एससी की 2016 की भर्ती थी उसका टाइपिंग टेस्ट की डेट आ गई है। अगर आपने 2016 का ये फॉर्म भरा था और आपका रिजल्ट क्लियर था तो आपके लिए यह वीडियो बहुत ज़रूरी है। तो इस नोटिस में हम देखने वाले हैं कि यूपी ट्रिपल एससी के दोबारा जो नोटिस आया है उसमें आपका टाइपिंग टेस्ट कब से स्टार्ट होने वाला है। तो चलते हैं उस नोटिस पर जो यूपी ट्रिपल एससी के दोबारा निकाला गया है। दोस्तों, ये वो नोटिस है जो यूपी ट्रिपल एससी के दोबारा निकाला गया है। जिसकी आप देख पा रहे हैं कि यह वैकेंसी 25/2016 थी जो कंप्यूटर ऑपरेटर थी। इसका सामान्य चयन से बच्चों का सिलेक्शन होना था और यह वैकेंसी 2016 में निकाली गई थी। तो इस वैकेंसी का एग्ज़ाम यूपी ट्रिपल एससी के दोबारा करा लिया गया था और उसका रिजल्ट भी यूपी ट्रिपल एससी के दोबारा निकाल दिया गया था। तो जो बच्चे ने पास हुए थे उसका टाइपिंग टेस्ट अब यूपी ट्रिपल एससी लेने वाली है। तो इसमें वही नोटिस बताया गया है कि जो आपका टाइपिंग टेस्ट है वह 21/6/2021 को शुरू हो जाएंगे और जो आपके एडमिट कार्ड है वह वेबसाइट पर 7 से 10 दिन पहले अपलोड कर दिए जाएंगे। तो आप अपने रजिस्ट्रेशन नंबर को, डेट ऑफ बर्थ को डालकर अपना एडमिट कार्ड डाउनलोड कर सकते हैं। तो ये वो नोटिस था जो यूपी ट्रिपल एससी के दोबारा आया था टाइपिंग टेस्ट को लेकर। तो आपको ये वीडियो कैसा लगा प्लीज़ कमेंट बॉक्स में हमें कमेंट करके बताएं तथा वीडियो को लाइक करें, शेयर करें ताकि ज़्यादा से ज़्यादा स्टूडेंट के पास यह न्यूज़ पहुंच सके। धन्यवाद।